बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर जावेद फिरदौस आज आपके लिए एक इंतहाई अहम मौजू पर वीडियो बना रहा हूँ। इसे आप गौर से देखें, सुने और इस पर अमल करें। मौसम के चेंज होते के साथ ही जब ठंडी हवाएं शुरू हो जाती हैं तो हर दूसरा शख्स खांसता हुआ और छींकों का शिकार नज़र आता है। ज़्यादा पानी बह रहा होता है, खांस रहे होते हैं, बलगम बन रहा होता है। बज़ाहिर बुनियादी वजह इसकी बाहर से नज़र आती है। कुछ फैक्ट्स इसके होते हैं, लेकिन ज़्यादा वजह ये अंदर से ही शुरू होती है। इसका असल सबब वो तमाम ग़िज़ाएँ हैं जैसे समोसा, फास्ट फूड, पकौड़े, वो सब चीज़ें जाके हमारे इंटेस्टाइन के अंदर जमा हो जाती हैं और म्यूकस उसके अंदर बनाती हैं, जिससे हमारी सांस की नाली तंग हो जाती है और ये तमाम अलामात ज़ाहिर होने लगती हैं। अब इसका इलाज कुछ इस तरह से मुमकिन है, इसकी सफाई ज़रूरी है। अब सफाई इंटेस्टाइन की कैसी होगी? इंटेस्टाइन की सफाई जो है अनीमा से होती है। जब आप अनीमा लेते हैं तो सारी सफाई आपकी हो जाती है और अंदर इंटेस्टाइन के आपके जहाँ ये ग़िलाज़त जमी होती है वही तमाम बीमारियों का सबब बनती है। बहुत आसान इलाज है इसके लिए। 21 दिन का एक कोर्स होता है अनीमिया का। उसके लिए जो किट्स वगैरह है वो अवेलेबल है हमारे यहाँ, वो आपको बता दी जाएगी। आप वो लें और इसको इस्तेमाल करें तो आप बेहतर महसूस करेंगे। अब इसके लिए आप जो शांदा लेते हो, स्टीम लेते हो, ये तमाम चीज़ें काढ़ा इसका बना के पीते हो, ठीक है, ये भी क्योर है। लेकिन अहम वजह इसकी एक बहुत बड़ी वजह ये है, अगर हम इस वजह पे ध्यान दें तो हम ज़रूर और बेहतर तंदुरुस्त रह सकते हैं। जिस तरह गाड़ी होती है उसको माइलेज के बाद हम उसका ऑयल चेंज करते हैं। ज़ाहिर है सारा ऑयल पहले गिराते हैं, उसके बाद न्यूली ऑयल डालते हैं। अगर इसके ऊपर ही ऑयल डालते रहें तो एक दिन गाड़ी का इंजन ख़राब हो जाएगा और उसकी कारकर्दगी उस तरह से नहीं रहेगी। तो इसी तरह से हमारा जिस्म जो है इसके अंदर गंदगी जमा होती रहती है और सारी गंदगी लिए हम सब जगह घूमते रहते हैं। वही लेके हम पार्क में जाते हैं, वही लेके हम स्कूल में जाते हैं, वही लेके हम ऑफिस में जाते हैं। तो क्यों ना उसको बाहर निकाल कर एक्सिट कर हम तंदुरुस्त रहें, ताकि छींके, नाक का बहना, खांसी, बलगम, इन सब से हम बरी ज़िम्मा हो जाएं। बीमारियां जितनी शुरू होती हैं उसकी स्टार्ट गंदगी से ही होती है। आपका मुंह साफ है, आपका पेट साफ है तो कभी भी आप बीमार नहीं होंगे। सफाई वैसे भी हमारे दीन के अंदर निस्फ़ ईमान है और उसकी बेहतरीन मिसाल इसी तरह से है कि जहाँ जहाँ सफाई होगी जिस्म के अंदर, वहाँ कभी भी वायरस हमलावर नहीं होगा। इतना सीधा सादा बिल्कुल इसका तरीक़ा है। जितनी बीमारियों के नाम जहन में आपके आ रहे हैं, डायबिटीज़ डे बाई डे हर दूसरे दिन आप देखते हैं। कल सेमिनार भी हुआ है कि पाकिस्तान का हर 5वां आदमी शुगर का शिकार हो जाएगा। शुगर की अहम वजह भी यही है, इंटेस्टाइन में गंदगी जमा होती है, उसी की वजह से हम शुगर के शिकार हो जाते हैं। तमाम की तमाम बीमारियों का कॉज यही है। बहुत अब जिससे आप नाम लें अनीमिया का, वो कहते हैं अनीमा, नहीं मैं तो नहीं करा सकता, इस तरह से मेरे पेट में पानी जाए ये तो मुझे गवारा नहीं है। अब देखें, दांत भी तो आप साफ करते हैं ब्रश के साथ, कह दें कि दांत मैंने साफ नहीं करने, दांत तो गंदे होते हैं, मैं तो हाथ नहीं लगाऊंगा इसको, ये तो कोई जवाज ना हुआ। इसके अंदर बाकी चीज़ों की भी हम सफाई करते हैं, तहारत करते हैं, कहते हैं मैं तो हाथ नहीं लगाऊंगा, मैं तो साफ नहीं करूंगा, मैं तो लगा रहने दूंगा, तो ये तो कोई जवाज ना हुआ। आसान इलाज इसका यही है जिस तरह से मैं आपको ये बता रहा हूं। आप एक दफ़ा इस पर अमल करके देखें, ज़िंदगी आपकी आसान हो जाएगी। दवाओं के ज़रिए मर्ज़ कभी ख़त्म नहीं होता। 80% दवाएं तो हमारे यहाँ पाकिस्तान में जाली तैयार होती हैं। इतने मरीजों का मर जाना सबब ये सब जाली दवाओं की वजह से। जब आप ग़िज़ा पर आते हो, जब अपने पेट की सफाई रखते हो, तो बीमारियां कभी भी आपके करीब नहीं आती। इस पर आप तवज्जो दें, गौर करें, इस पर अमल करें। बहुत आसान स्टेप हैं ये। सुकून डाइट मैंने आपको पहले भी बताया है, वो आप इस्तेमाल करें, हमसे कांटेक्ट करें। अब तो एक नया तरीक़ा हमारे यहाँ ऑनलाइन हमने शुरू किया है, जो सिर्फ़ और सिर्फ 100 रुपये महीने से आपके स्टार्ट होता है।
आप उसकी इंफॉर्मेशन लें। डायबिटिक सेंटर में आपने सिर्फ फ़ोन करना है, एक फ़ोन करने पर आप हमारे सेंटर से जुड़ जाएंगे और ये तमाम फैसिलिटीज़ जो आपको बताई जा रही हैं वो आपको प्रोवाइड की जाएंगी। जाहिर है जब आप तंदुरुस्त होंगे तो आपका पैसा बचेगा वो आपके और कामों में आएगा, क्योंकि दवाओं की कीमत फार्मास्यूटिकल फर्म दिन पर दिन बढ़ाती चली जा रही है। तो हम वो काम ही ना करें जो हमें इनकी ज़रूरत पेश है। कुदरती ग़िज़ा लें, नाइट्रिक ऑक्साइड पैदा होगी और हमारी जिस्म की जितनी नालियां हैं उनमें ऑक्सीजन ट्रैवल करेगी और हम बेहतर हो जाएंगे। बारहा वीडियोज़ में मैं तमाम चीज़ों का जिक्र कर चुका हूँ। अब आप व्हाट्सएप कॉन्टैक्ट नंबर पर रब्ता कायम कीजिए, मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादातर लोगों तक पहुँचाइए ताकि सब इससे जुड़ें और अपने वतन अजीज़ के लिए और फैमिली के लिए सूदमंद साबित हों। इंशाअल्लाह जब इस पर अमल करेंगे तो अपनी ज़िंदगी में एक नया चेंज पाएंगे। अब मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ। पाकिस्तान पाइंदाबाद।